Hello guys, इच्छा मुझे तमाशी दो अरे को वीडियो लो देखा दिलूँगी इच्छा मुझे चंगाला दे गुवाहाटी पल्टन बाजारात तमुई तो तुम्हारे गले वाला फैंसी बाजार आंदे गयो तमुई तुम्हारे इच्छे ये वीडियो बहुत पल्टन बाजार आंको तमुई देखे ये नला दा पल्टन बाजार आने bisa lo वीडियो बना रहा है आइए मैडम कुछ देगा प्लाजो देख लीजिए मैं नल्ला दे मुझे आऊँगा से नल्ला दे नल्ला पल्टन बाजार मेन बाजार सेंटर को ini kota bazar milion kota kota Serawala ini oleh एक बार हाय बोल दो ये है भैया का दुकान है कितना कितना है भैया एक बार प्राइस बता दो क्या चाहिए आपका ये सामान हेडफोन चार्जर पर्स स्पीकर सब कुछ मिल जाएगा भैया का दुकान में सब मिल जाएगा बैग का नहीं बा ये आ गए गुरु हरा मला होते बैग चार्जर ठीक है मिलो आपको तो ini मुझे देखा तो अलग कुछ बार जिन्हें मिल लो इसे ये नहीं देखा त्या मुझे हमारा है तुम गौरव साजे भारती से दोल दोल जिन्हें जागे नहीं दूरी से बारी बा भैया कितना कितना बिक्री कर रहा है तो अलग प्राइस का इसका कितना है ये 300 का आता है 300 250 का 300 का सब 250 का तो ये पावर बनूँ मंदाला दी सकते हैं 300 तो दाम ना सर अभी नहीं चाहिए 300
इधर में चटनी में लगे
Rehabari.